अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम बना रहे हैं क्रिस्पी और मज़ेदार आलू चिप्स बिल्कुल सिंपल तरीके से। सबसे पहले आलू को अच्छे से धोकर पतले पतले स्लाइसेस में काट लें। अब इन स्लाइसेस को एक बाउल में डालकर थोड़ा सा नमक, मिर्च पाउडर और अपनी पसंद का मसाला मिला लें। तेल को अच्छे से गर्म कर लें और इन स्लाइसेस को हल्का हल्का डालकर डीप फ्राई कर लें। चिप्स जब तक फ्राई करें जब तक कि गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी ना हो जाए। चिप्स निकाल कर पेपर टॉवल पर रख दें ताकि एक्स्ट्रा तेल सोख हो जाए। और लो जी, तैयार है हमारा गरमा गरम आलू चिप्स। परफेक्ट स्नैक हर वक्त के लिए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और कमेंट में फ़ीडबैक दें। अल्लाह हाफ़िज़।